हाँ जी, तो गाइस कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं। सुबह की तकरीबन 9 बजे का टाइम है और अभी गाड़ी गर्म कर रहे हैं। गाड़ी काफ़ी ठंडी थी। मौसम बड़ा ही खूबसूरत है। बारिश हो रही है और मैं इस वक्त रावलपिंडी में मौजूद हूँ। तो अभी हम निकलने लगे हैं इस्लामाबाद के लिए। बड़ा खूबसूरत मौसम है, 9 बजे का टाइम है और आज आपको दिखाते हैं कुछ मरी रोड के नज़ारे बारिश के दौरान और कुछ इस्लामाबाद का जो है मौसम। इस टाइम बारिश हो रही है, इस्लामाबाद में भी बारिश हो रही है और पिंडी में भी। तो लेट्स मूव।